लगातार बड़े हो रहे दिल्ली शहर में हर रोज करीब 10,000 मैट्रिक टन का कूड़ा पैदा होता है। सवाल है कि ये सारा कूड़ा जाता कहाँ है? ये जाता है ओखला, गाजीपुर और भलसवा के कूड़े के पहाड़ों यानी लैंडफिल्स का। पिछले कुछ सालों से कूड़े के इन पहाड़ों की वजह से ग्राउंड वाटर और आसपास की वाटर बॉडीज में प्रदूषण फैल रहा है और साथ में हवा भी प्रदूषित हो रही है। इन पहाड़ों से निकलने वाली मीथेन गैस से कई बार आग लगी है जिसने लोगों की जानें ली है, और जो लोग इन कूड़े के पहाड़ों के पास रहते हैं उनकी सेहत पद से बदतर होती जा रही है। 2016 में सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स इंट्रोड्यूस किए गए थे, जिसके बाद नगर निगम को ऑर्डर्स मिले कि वो इन कूड़े के पहाड़ों का जल्द से जल्द कोई सलूशन निकाले। अब जुलाई 2019 में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी NGT ने इन लैंडफिल्स का एक सलूशन दिया। तो अब इन तीनों कूड़े के पहाड़ों की हाइट कम करने के लिए बायो रिमीडिएशन और बायोमाइनिंग जैसे तरीके इस्तेमाल किए जा रहे हैं। Because of a problem having been created by the unscientific landfills which are there in Delhi, which are essentially open dumps, due to which this problem has come. Now they are proposing biomining and remediation. When garbage has been lying in a dump site for a long time, what you really expect is something which cannot biodegrade at all, like for instance construction demolition waste, you know, like grit or concrete, which you know will be there. So that will get separated because they are large pieces. And then second would be something again which doesn't biodegrade, which is like highly rotten and you know degraded plastics or other kind of material which is which will, you know, despite several years of being in the dump site will not degrade at all. So that will also get separated in the next size which of trommel, and then finally you will get is a very very fine soil, and then they are proposing that the fine soil will have to be taken somewhere, which will be about 50% of the total landfill that they have to take and dispose of somewhere. That's the only real remediation here. Means you're taking it from here, moving it somewhere else. Delhi ke nagar nigam yani MCD ka ye prastav hai ki bache hue koode ko phekne ke liye bhatti mines mein 2 6 10 aur 12 number ke gadhon ka istemal kiya jaye. Inka area 477 acre hai, average depth 30 मीटर और इसका वॉल्यूम 578 लाख क्यूबिक मीटर्स है। लेकिन क्या ये एक सही सलूशन है? द प्रॉब्लम दैट इट इज पोजिंग इन द दिल्ली लैंडफिल्स इज एग्जैक्टली द सेम प्रॉब्लम इट इज गोइंग टू क्रिएट इन द भट्टी माइंस area where it is being taken, because the leachates are still inside that whole mass which is there, and there is nowhere else for the leachate to go except down into the ground. The only saving grace in the Bhatti mines area is that it's a rocky area, so it's not infiltrating easily through soil. Yet the rocky area also has crevices through which this leachate is going to go, and it will go into the deep aquifers rather than into the closer to surface aquifers. And the deep aquifers are used, as you know, are not replenished by rainfall. These are age-old aquifers, and the last thing you want to do is to contaminate that, because there's no way of cleaning
that. IIT Delhi ke researchers ne haal hi mein hazardous, toxic and radioactive waste ke journal mein ek study publish ki. Us study mein Okhla ke koode ke pahar ke alawa देश के अन्य दो कूड़े के पहाड़ों का सैंपल लिया गया, जिसमें पता चला कि बचे हुए लैंडफिल मटेरियल में लीचेट में खतरनाक लेवल का जहर मौजूद है. दिस होल प्रोसेस ऑफ ट्रॉमलिंग विल सेट इनटू द एयर मिलियंस ऑफ स्पोर्स ऑफ फंगस, फंगल स्पोर्स, यू नो. सो देयर आर मेनी हॉस्पिटल्स नियर बाय. आई नो गाजीपुर लैंडफिल साइट्स, आई हैव सीन एट लीस्ट टू और थ्री हॉस्पिटल्स वेरी क्लोज बाय. लॉट्स ऑफ हैबिटेशन एंड देयर इज ऑल दिस इन्फेक्शन प्रॉब्लम विच इज हैपनिंग, कैंडिडा एंड ऑल दैट इज गोइंग ऑन. सो वेदर इट्स अ सेफ थिंग. बकरी हमारी जाती है चल रहे, गाय भैंस जाती है तो जंगल में भैया ही होता है, ये सब होता है. और हाँ. पानी वगैरह, पानी तो कई खानों में है, खानों में है पानी तो वैसे बहुत है, बारिश का पानी है, बारिश का पानी हाँ. है. और नीचे भी जैसे कि वो नीचे से पानी आता है, वो भी पानी है. तो पानी खराब मतलब ट्यूब वेल वाला नहीं, जैसे जमीन के नीचे नहीं होता पानी, तो वो तो उसमें है. जैसे कूड़ा गिरेगा ना तो उसका काला पानी जो जाएगा ना तो उस पानी से मेल खाएगा तो वो पानी सारा खराब हो जाएगा. मतलब बहुत ही ज्यादा गहरी, बहुत गहरी खान है, ये जी 400-500 फुट गहरी खान है. अच्छा ठीक है, पानी निकला हुआ है. हमारा पूरी दिल्ली में पॉल्यूशन मुक्त एरिया है हमारा. हमें यहाँ पे कोई प्रॉब्लम होती है तो हम खुद ही जंगल में घूम के आते हैं, वहाँ पे ताजी हवा लगती है हमें. और यहाँ पे कूड़ा आएगा तो यहाँ पे हमारी हवा जहरीली हो जाएगी, पानी जहरीला हो जाएगा, हमारे बच्चों को प्रॉब्लम होगी. यहाँ पे हमारे आसपास कोई हॉस्पिटल भी नहीं है, हमें यहाँ पे अपना इलाज करवाने के लिए हमें सफदरजंग मेडिकल जाना पड़ता है ना. हमें यहाँ पे एम्बुलेंस की कोई सुविधा दे रखी है सरकार ने. तो हम कोर्ट से ये रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि हमें यहाँ पे कूड़ा रोक दिया जाए, यहाँ कूड़ा नहीं आना चाहिए. एनजीटी का बायोमाइनिंग और बायो रिमेडिएशन जैसी टेक्निक्स की मदद से कूड़े के पहाड़ों को खाली करने का फैसला दिल्ली के सिविक बॉडीज का भट्टी माइंस को डंपिंग ग्राउंड की तरह इस्तेमाल करने का प्रस्ताव, ये वो कदम है जो राज्य के कूड़े के पहाड़ों में बढ़ते कूड़े पर लगाम लगाने के लिए उठाए गए हैं. सरकार को अब वेस्ट मैनेजमेंट में साइंटिफिक इनोवेशन और टेक्नोलॉजी से पैदा हुई टेक्निक्स को इस्तेमाल करने की ज़रूरत है. लेकिन इंसानों, जानवरों, पेड़ पौधों और सारे वातावरण पर इसका क्या असर पड़ेगा, इसको ध्यान में रखते हुए सरकार ऐसा नहीं कर पा रही है. इसमें कचरा नहीं आना चाहिए, हमें इस बारे में कोई मालूम नहीं, ना किसी से पूछा है.